जोहार दोस्तों, आज का बारिश ने सारा काम मुश्किल कर दिया, लेकिन गांव का नजारा देखने लायक है। आइए दिखाते हैं। इतनी तेज बारिश हुई कि हमारे गांव के खेतों में चारों तरफ पानी ही पानी है। यकीन मानिए ऐसा नजारा रोज देखने के लिए नहीं मिलता है। इतनी बारिश हो रही है कि छोटा मोटा नदी का पानी लगातार बढ़ता जा रहा है। ठंडे ठंडे मौसम में ज्यादातर लोग गरम गरम पकौड़े बनाकर खाते हैं, लेकिन हमारे घर में अलग और कुछ खास बना हुआ है। गाँव का पुरानी परंपरा निभाते हुए दातुन से दांत साफ कर रहे हैं। इसके बाद मैं आ गया हूँ चापाकल पर हाथ मुंह धोने। सुबह का शुरुआत ताजे पानी से हो जाए तो पूरा दिन अच्छा लगता है। हाथ मुंह धोकर अब आ गया हूँ गरम गरम खाना खाने। चलिए दोस्तों, आज का सुहाने मौसम में गरम गरम धुसका बना हुआ है। चलिए अब इसका स्वाद चखते हैं। दोस्तों, बारिश के मौसम में धुसका खाने का मजा ही और है। सच में दिल खुश हो गया। खत्म।